चांदी की नन्ही गिलहरी। घने जंगल के बीच एक पुराने आम के पेड़ पर नन्ही गिलहरी टुनकी रहती थी। टुनकी बहुत ही शरारती और खाने की शौकीन थी। उसे नए नए स्वाद चखने का बड़ा ही शौक था। एक दिन टुनकी बोली, जंगल का खाना तो रोज ही मिलता है, आज कुछ नया ट्राई करती हूँ। जंगल के किनारे से शहर की सड़क दिखाई देती थी। टुनकी उसी डाल पर बैठ गई और मौका तलाशने लगी। तभी एक जीप वहां से गुजरी जिसमें मिठाइयाँ भरी थी। टुनकी फटाक से जीप पर कूद गई और मिठाइयाँ खाते खाते शहर पहुंच गई। शहर का स्वाद शहर में उतरते ही उसे एक बड़ी बेकरी दिखी। अंदर केक, बिस्किट और पेस्ट्री रखी थी। टुनकी चुपचाप अंदर घुस गई और बिस्किट कुतरने लगी। तभी दुकानदार चिल्लाया, अरे कौन है, कौन है वहाँ? टुनकी घबराकर भागी और एक पार्क में जाकर छुप गई। पार्क में एक बच्ची अपनी टिफिन बॉक्स खोलकर बैठी थी। उसमें पराठा और रायता था। जब बच्ची पानी लाने गई तो टुनकी ने फट से पराठे का टुकड़ा उठाया और झाड़ी में जाकर खा लिया। जादुई गलती। खाते खाते वह आगे बढ़ी तो पार्क में रंगों की वर्कशॉप चल रही थी। होली के लिए चांदी और नीले रंग के बड़े बड़े टब भरे थे। टुनकी ने सोचा, ये क्या नई मिठाई है, और टब के किनारे चढ़कर सूंघने लगी। तभी उसका पैर फिसला और वह चांदी के रंग में गिर पड़ी। कर्मचारियों ने उसे छलनी से बाहर निकाला, लेकिन वह पूरी तरह चांदी सी चमकदार हो चुकी थी। जंगल में नया रूप। रंग सूखने पर टुनकी वापस जंगल लौट आई। वह खुद को देखकर चौंक गई। अरे, मैं तो चांदी की बनी लग रही हूँ। जंगल के जानवर उसे देखकर हैरान रह गए। तभी बंदर बोला, अरे बहन, तुम कौन हो? इतनी चमक कैसे? टुनकी ने झूठ बोल दिया, मैं चांदी की घाटी से आई हूँ। हमारे यहाँ सब जानवर इसी रंग के होते हैं। सभी जानवर उसे मेहमान समझकर उसे मीठे मीठे फल, अनाज और सूखे मेवे देने लगे। टुनकी खूब मजे में रहने लगी। कौवे की ख्वाहिश। एक दिन कौवा टुनकी के पास अमरूद लेकर आया। क्या मैं भी तुम्हारे देश चल सकता हूँ? मैं भी चमकना चाहता हूँ। सब मुझे काला काला कहकर चिढ़ाते हैं। टुनकी बोली, जरूर ले चलूंगी, बस तब तक मेरे लिए खाना लाते रहो। कौवा बेचारा उसकी बात मान गया। सच सामने आया। एक दिन तेज बारिश आई। टुनकी ने छुपने की कोशिश की, लेकिन पास कोई पेड़ नहीं था। बारिश में उसका चांदी वाला रंग धुलने लगा। असली भूरी गिलहरी दिखने लगी। जानवर इकट्ठे हो गए। सियार चिल्लाया, देखो, यह तो हम सबको बेवकूफ बना रही थी। कौवा दुखी होकर बोला, तुमने मुझसे झूठ बोला, मैं तो तुम्हारी सेवा करता रहा। टुनकी घबराकर रो पड़ी। मेरा इरादा किसी को धोखा देने का नहीं था। मैं बस शहर का खाना खाने गई थी और गलती से रंग में गिर गई। डर की वजह से आपसे झूठ बोल दिया। शेर का न्याय। तभी जंगल का राजा शेर वहां आया। उसने पूरा मामला सुना और बोला, गलती तो हुई है, लेकिन तुम सच मान रही हो, इसीलिए हम तुम्हें माफ करते हैं। पर वादा करो, अब कभी शहर नहीं जाओगी। टुनकी सिर झुकाकर बोली, मैं वादा करती हूँ, अब कभी जंगल छोड़कर नहीं जाऊंगी। बारिश फिर शुरू हुई और टुनकी खुशी खुशी कूदने लगी ताकि बचा हुआ चांदी का रंग भी उतर जाए। उस दिन के बाद उसने कभी किसी से झूठ नहीं बोला और जंगल में सभी के साथ मिलकर रहने लगी। तो बच्चों, इस कहानी से हमें यही शिक्षा मिलती है कि झूठ कभी ज्यादा समय तक छुप नहीं सकता। जो हमारे पास है वही सबसे अच्छा है। दूसरों को धोखा देकर खुश नहीं रहा जा सकता। अगर कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करें, ताकि हम आपके लिए और नई नई कहानी लेकर आएंगे। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट स्टोरी में। बाय बाय।